खाना खाते समय अचानक हिचकियां, हिकअप्स आने से परेशान हो जाते हो? चलो बताते हैं ऐसा क्यों होता है। हिचकियों की शुरुआत होती है आपके डायफ्राम से, जो फेफड़ों के नीचे की मांसपेशियों की एक परत होती है। ये मांसपेशियां आपको सांस लेने में मदद करती हैं, लेकिन कभी-कभी ये थोड़ी ज्यादा उत्साही हो जाती हैं और अनियंत्रित रूप से सिकुड़ने लगती हैं। और बस यही है हिचकी। जब आपके डायफ्राम में ऐंठन स्पैज़म होती है तो आपकी वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती है और हमारे होंठों से वो पहचानी जाने वाली हिच की आवाज निकलती है। लेकिन ऐसा होता क्यों है? बहुत जल्दी खाना, फिजी ड्रिंक्स, गटक जाना या यहाँ तक कि अचानक उत्तेजना, एक्साइटमेंट भी डायफ्राम के इस डांस ऑन को शुरू कर सकती है। ऐसे ही और फैक्ट जानने के लिए साइंसबाज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।